अभी तक तो रिसेंट में हमारे पास 7 की खबर थी, पर अभी पता चला है कि 9 हुई है। हो सकता है प्राइवेट में हुई हो, तो एसडीएम साहब के बाद 9 का आंकड़ा है अभी, तो 9 डेथ हुई है। जी सर, इसको लेकर तो ये बात आ रही थी, जो कफ सिरप जो प्रतिबंधित किए गए हैं, ये कौन कौन से कफ सिरप है और उस पर क्या संभावना जताई जा रही है सर? जी, जो मौतें हुई है और जो किडनी इंजरी से पेशेंट है, उनमें ये जो कफ सिरप है, कोल्ड्रिफ नाम की कफ सिरप है, जो सभी ने बताई है कि यही कफ सिरप जिम्मेदार है, ऐसा बोल रहे हैं। पर ये सब जांच का विषय है, क्योंकि ऐसा है कि जो किडनी इंजरी हो सकती है वो बहुत सारे कारणों से हो सकती है। इन्फेक्शन हो सकता है, कोई हेवी मेटल्स हो सकते हैं, डिहाइड्रेशन हो सकता है, और उसके साथ साथ कोई ड्रग्स हो सकती है, और कोई पॉइज़न हो सकता है या टॉक्सिन हो सकता है। तो सभी चीज़ों के सैंपल टीम ने ले लिए हैं और जांच के लिए भेज दिए हैं। उनकी रिपोर्ट्स अवेटेड है। उसमें एक सस्पेक्टेड, जो कि ये सभी बच्चों में कॉमन कफ सिरप, कोल्ड सिरप आई हुई है, तो इसी को भी एक संभावित जिम्मेदार, मतलब संभावना जताते हुए उसके भी सैंपल जांच टीम ने लिए हैं और भेजे हैं। जब रिपोर्ट आएगी उसके बाद ही पूरी तरह से ये क्लियर हो पाएगा कि ये कफ सिरप कितनी जिम्मेदार है इस चीज़ के लिए। सर क्या रहता है इस कफ सिरप में, क्या किस बेसिकली इस कफ सिरप में है कि नहीं ये तो नहीं बता पाऊंगा, लेकिन रिसर्च में ये पाया गया है कि जब ऐसी अनएक्सप्लेन किडनी इंजरी बच्चों में होती है, तो पैरासीटामोल और कोल्ड सिरप, कफ सिरप में इसमें मैन्युफैक्चरिंग लेवल पे डाइथिलिन ग्लाइकॉल पदार्थ नाम का पदार्थ जो है, डाइथिलिन ग्लाइकॉल डीईजी जिसको बोलते हैं, वो मिलाया जा सकता है, और इससे बच्चों को किडनी इंजरी हो सकती है। ये कौन कौन से सिरप है जो प्रतिबंधित किए गए छिंदवाड़ा में? जी, जिला प्रशासन ने अभी तो 2 कोल्ड ड्रिफ और एक नेस्टो डीएस करके है, वो अभी फ़िलहाल के लिए उसकी बिक्री पे रोक लगा दी है, जब तक उनके जांच रिपोर्ट सामने नहीं आते हैं।